आज हमारी अपनी अकेडमी में है, हमारी अपनी पार्टी है, बारबेक्यू की पार्टी। ठीक है, वहाँ पे आज आगा भाई जा रहे हैं इंशाल्लाह, सारे सीन आगा भाई वहाँ का लेगा। अच्छा, तो भाई सब एंट्री तो आगे भाई की हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह से, तो पूरा सीन यहाँ पे जैसे मैसेज। अच्छा, ये है यार आज का फुल सीन जो आपके सामने फुल ऑन है भाई साहब। सो गाइस अस्सलाम वालेकुम, मैं ज़ई भाई, जब जानते हैं मेरा भाई छोटा मोटा तो खुश भाई ज़ई भाई, और आपका भाई तो बैक हो चुका है फाइनली अपनी वीडियो के अंदर। तो बिना टाइम वेस्ट करिए इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, और भाई साहब सब्सक्राइब तो लाजमी करें ताकि आने वाली हर अपडेट्स आपके तक पहुँच जाए। नहीं आज की वीडियो का थंबनेल देखकर आपको पता चल गया होगा कि आज की वीडियो में हम क्या करने जा रहे हैं। आज हमारी अपनी अकेडमी में है, हमारी अपनी पार्टी है, बारबेक्यू की पार्टी। ठीक है, वहाँ पे आज आगा भाई जा रहे हैं इंशाल्लाह, सारे सीन आगा भाई वहाँ का लेगा। तो साथ साथ रहिएगा, आज की वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है इंशाल्लाह। अच्छा, इस टाइम मैं अपने रूम के अंदर खड़ा हूँ और मुझे इस टाइम कुछ समझ नहीं आ रहा कि आज की ड्रेसिंग में मैं क्या करूँ, मगर इंशाल्लाह मैं आपको फाइनल लुक दिखा दूँगा अपनी। अभी दिमाग में कुछ भी नहीं चल रहा ड्रेसिंग के हवाले से, तो अभी कुछ ढूंढते हैं, कुछ निकालते हैं, कुछ मैचिंग वूचिंग करते हैं, फिर आपको मैं अपनी फाइनल लुक दिखाऊंगा जब मैं तैयार हो जाऊँगा। ठीक है, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, साथ साथ रहें, बहुत मज़ा आने वाला है आज के व्लॉग में। तो पहले लाइक कर लें और सब्सक्राइब तो लाजमी कर लें। अच्छा सो भाई यार आपका भाई तो फाइनली तैयार हो चुका है। तो यार बोल देखें 15 मिनट में लेट हो चुका हूँ, तो बस हम निकलते हैं और मैं आपको वहाँ जाके मिलता हूँ। तो वहाँ जाकर मैं सारे सीन दिखाता हूँ जाके कि वहाँ के सीन कैसे हैं। फाइनली यार मैं पहुँच चुका हूँ यहाँ पर, पीछे देख सकते हैं, वो पीछे मेरी अकेडमी है। तो यार अभी तो शायद गर्ल्स का चल रहा है, तो बस बॉयज़ की एंट्री होने वाली है, तो चलते हैं अंदर, फिर आपको मैं सारे सीन दिखाता हूँ, साथ रहिएगा। अभी यार हम आए हुए हैं राना इकबाल के डेरे पर, तो अभी अंदर लड़के वगैरह खड़े हुए हैं। तो यार मैं अभी इनको यही कह रहा हूँ कि यार इतना हल्ला गुला ना करो, ठीक है ना, करेंगे ज़रूर मगर अंदर जाकर, अकेडमी के अंदर जाकर, अभी इतना नहीं, अभी बहुत ज़्यादा वो ना कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो मैं आपको नहीं दिखा सकता। और कहीं भाई कैसे हैं आप? तो यार ये है हमारे ज़हीम भाई, ठीक है, हमारे साथ ही होती है क्लास के अंदर। आए नहीं यार अंदर? ना आ रहे हैं यार, आ रहे हैं भाई, ठीक है, आज हम आपका वेट कर रहे हैं। ठीक है, चलो यार अब एंट्री करते हैं अपनी। चलो भाई साहब एंट्री हो चुकी है, ये सब लोग बैठे हुए हैं, इस जाके मिलते हैं जाके। सर आप नाम कैसे हो? हाँ कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सब बिजी जा रहे हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं आप, पूरा मोल हुआ हुआ है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, सब बिजी जा रहे हैं इस टाइम। तो यार इस टाइम सब ऊपर पहुंचे हुए हैं और अब मैं भी चलता हूँ ऊपर। हेलो। तो भाई साहब एंट्री तो आगे भाई की हो चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह से, तो पूरा सीन यहाँ पे जैसे मैसेज। अच्छा, तो अब आपको सारे सीन साथ साथ सारे सीन आपको दिखाने वाला होगा। और वो हाँ भाई कैसे हो आप? हेलो भाईजान, कैसे हो? तो यार वो सारे बॉयज़ वॉय खड़े हुए हैं, सारा ऊपर अपनी बातें बूतें इंजॉय वगैरह कर रहे हैं। अभी उनके पास भी जाकर उनसे मिलते हैं जाकर। गाइस यार गानों का भी सीन फुल ऑन हो चुका है, तो मैं अब जा रहा हूँ, उनको कहता हूँ यार कोई सॉन्ग वगैरह लगाएं, कोई रशियन वगैरह, ताकि उससे मज़ा तो आए, कोई चस तो आए कि सॉन्ग। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? देख सकते हो यार सीन इस टाइम फुल ऑन है भाई, अभी लगा रहे हैं गोश्त सीखों को। तो यार ये इस टाइम सीन लगा हुआ है, ठीक है, तो अभी कुछ ही देर रह गई है, फिर यार शुरू करते हैं खाना पीना। एक वो भाई लगे हुए हैं और ये भाई कैमरे से शाये हैं ज़रा, तो काम पूरा ज़ोरों में है माशाल्लाह। गाइस यार सीन पूरा लेवल पे है, ठीक है ना, बड़े बाहर लगे हुए हैं गाने, तो मैं सोच रहा हूँ कॉपीराइट ना आ जाए मेरे वीडियो को, तो इससे पहले दूर ज़रा। तो बाकी सीन भाई साहब ऑन है।
अब यार आप देख सकते हो कि मेरे सारे दोस्त मिलकर ये सारी मदद कर रहे हैं मेरे मिलकर, और ये भाई तो काम तो कमाल का कर रहे हैं, और बाकी सारे समझा रहे हैं इसको, और भी ये दोस्त वगैरह खड़े हुए हैं और अपना इंजॉय वगैरह कर रहे हैं। बाकी रोटी खुलने ही वाली है, मैं तो कह के थक गया हूँ कि शफीक है मैं रोटी खोल दे। तो यार अभी सीन कुछ ऐसा है कि रोटी खुलने ही वाली है, ठीक है, वो सारे सीन आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है ठीक है यार। ये ज़ुबैर भाई भी आ चुके हैं यहाँ पे फाइनल, और यहाँ पे छोटा डॉन भी आ चुका है, ठीक है, और ये भाई भी हमारे कप्तान आ चुके हैं, ठीक है, और ये खड़े हैं हैदर भाईजान। क्या बात है सर, क्या बात है सर। अभी हम एंटर हो चुके हैं प्रिंसिपल ऑफिस। तो यार ये है हमारे सलमान सर, मैं 5, 6, 7 में इनके पास ही पढ़ा हूँ, मगर ये अब अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। तो यहाँ पे प्रिंसिपल सर बिलाल बैठते हैं, और ये भाई हैं। हेलो भाई, क्या हाल है यार, ठीक हो? ओह यार अभी बहुत ज़्यादा खड़े हो थक गया हूँ, तो बस खाना खुलने ही वाला है। अभी भाईजान को बारबेक्यू तो पूरा जोरों पे है, मगर त्याशर कर रहे हैं, तो इसलिए हम सोचा ज़रा यहाँ पर बैठ के रेस्ट वगैरह करते हैं, फिर चलते हैं। बस साथ साथ मज़ा आपको आए हो पा रहा होगा। ये देखो पूरा फोटो शूट हो रहा है पूरे जोरों से, क्या आपके भाई का फेवरेट गाना लग चुका है भाईजान। रोटी खोल दो शफीक अहमद। चलो भाई पढ़ना शुरू करो। लंगर वाले सारे जगह दियो नहीं शुरू करो। तेरा कदा नहीं छड़ना। लो जी भाई आपके भाई आ चुका है। साजी नाम तो नहीं मुझे, तू पागल है, नाम ले आओ। लो जी भाई नाम भी आ गया है। हाजी साहब गिन के भी दसो किनिया बुर्कियां ला रहे हैं। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज। फाइनली यार दूसरा राउंड भी स्टार्ट हो चुका है मेरा और ये वाले भाई का भी, ठीक है ना। तो इसको भी अब ख़त्म करते हैं। कमाल हो गया यार, चैनल बात है। जितना कमाल का सिस्टम था ना आज, पहले मैं बारबेक्यू लेवल का, उसके बाद जो उसमें जो शामिल था ना वो कबाब, यार उसने तो यार तुम्हें शुरुआत दी ना, वो मज़ेदार था, कमाल हो गया। लव यू ऑल, मज़ा आ गया आज के व्लॉग में। भाईजान बारबेक्यू के साथ साथ हमें ये फ्रूट चाट भी हमें मिली है, ये आप देख ही सकते हैं। तो इसको भी खाते हैं, इसको भी आप चेक करते हैं कैसा है। खजूर भी है, काजू भी है, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं इसके अंदर। कमाल है यार। देखो खजूर है, साथ काफ़ी किस्म के फ्रूट्स तो शामिल हुए। लास्ट बाइट यार, पेट बहुत फुल हो चुका है यार। साथ साथ जो फ्रूट चाट है इसका भी अपना ही लेवल है यार। सर बिलाल इस चीज़ ने कमाल कर दिया आज का, सारा मजा इसका था, यकीन माने। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। देखो यार ये बैठी है बघियार पार्टी,
जो इस टाइम फुल पार रही है, बाकी सब खा के फारिग हो चुके हैं, बस ये वाली पार्टी रह गई जो खत्म नहीं हो रही। ये देखो इस भाई, ये भाई यहाँ पे लगी हुए हैं, जहाँ पे इस टाइम पूरे मतलब वैसी तरीके से पैसा खा रहे हैं, ये वाले भाई भी और वो वाले भाई भी, और वो रजी तो अन्ना हुआ है। रजी भाई हेलो, बस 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 बस, क्या बात जियो बड़ी। अरे यार पकड़ो यार पकड़ो, और फोड़ो साजी, फोड़ो सर। अभी वैसे आप पहले खा के फारिग हो चुके, ऐसी बात नहीं है, आपको मैसेज खाना चाहिए था सर। मुबीन ने भी वैसे दूसरी पार्टी से खा लिया, वैसे गर्ल्स पार्टी के साथ, हमारे साथ नहीं। आपके साथ ही खा, गर्ल्स के साथ मेरी लड़ाई है, मैं उनके साथ ही खा। चलो यार मैं भी ये खा लेता हूँ, मेरा भी दिल कर पड़ा है, मैं तो छोड़ ही लूँगा। ये देखो कोई जूती यार, बस कर दे यार, अजी कितना खाएगा यार, बस कर दे, चले ये भी खा। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो, लेकिन नहीं ये इन सब भाइयों ने खाया, ये वाले भाइयों ने। मेरा पेट तो सब जो है ना ऊपर पड़ चुका, वो कह रहा है तोबा। व्लॉग में नहीं आए, सीना आया हुआ आपको, कट खाओ सर जी। यार बहुत मजा आया यार आज, थैंक यू सो मच यार। सर सुबह है इधर, सुबह है फिर छुट्टी, शुक्रिया जी। फाइनली यार अब टाइम हो गया घर जाने का, तो अब हम यहाँ से जाने वाले घर, तो अब आपको डायरेक्ट जाके घर जाके मिलता हूँ जाके, ठीक है इंशाल्लाह होगा। चलो यार, ना ये शरारत ना करें सर। ओके सबको अल्लाह हाफिज़ यार, सबको थैंक यू। सुबह टाइम तो भाई साहब छुट्टी हो गई है हमें फाइनली, तो यार अब मैं आपको ज़रा मिलता हूँ, ज़रा बाद में घर जाके मिलता हूँ आपको, ठीक है। अभी ज़रा सबको ज़रा बाय बाय कर दें, फिर चलते हैं घर। अब आपको मैं घर जाके मिलता हूँ जाके, ठीक है। अच्छा तो यार फाइनली हम बाहर आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा प्यार दिया हमें सर लोगों ने, काफ़ी मज़ा आया, कमाल हो गया यार आज के दिन। अभी डेरे पर आए हैं राना इकबाल के, तो यहाँ से अब मैं 2 मिनट वेट करते हैं, फिर चलते हैं घर। भाई जान लड़कों ने बड़ा इंजॉय करवाया है भाई साहब, पता नहीं मैं नाम तो लेना नहीं चाहूँगा, उस गानों पे भी भाई लोगों ने भाई साहब डांस वगैरह किया है, मैंने खुद डांस वगैरह किया भाई जान। दूसरे भाइयों के पास वीडियोस है, अगर मिल गई तो ज़रूर मैं अपलोड करूँगा, अगर नहीं तो नहीं। तो बता आओगे मैंने भी डांस में लाइव किया यार। अच्छा रजब भट्ट तो भाईजान ये खड़े हुए हैं, इस भाई का नाम ही रजब है, भाई की जात भी भट्ट है, रजब भट्ट, मगर ये रजब फैमिली नहीं है यार। हम YouTube चैनल बनाएंगे, आपने भाई को सपोर्ट करना, ठीक है, हम इसके साथ होंगे। मिनी रजब आगे यार। ओके यार बहुत मज़ा आया यार। इस टाइम हम जिस डेरे पे खड़े हुए हैं, ये इसके नानाबू का डेरा है, जो ये है नाम बता यार, हाँ जी, उनके डेरे पे हम यहाँ पे खड़े हुए हैं, ठीक है। तो अब टाइम हुआ घर जाने का, अब चलते हैं घर और घर जाके मिलते हैं। बहुत मज़ा आया यार आज, कसम से बड़ा मज़ा है सर। अब मज़ा जो है ना लोग का, इसने करवाया और किसी ने नहीं करवाया, और एक लड़का हो रहा है बट उसने बड़ा मज़ा करवाया, मगर जो मज़ा इसने करवा दिया ना, लेवल हो गया आज यार। जो ऐसे मौके होते हैं ना, ये ना रोज़ नहीं आते, मगर आज जो मज़ा आ गया ना, इंशाल्लाह ये कमाल हो गया यार आज वैसे तो, मगर ये ऐसे मौके बार बार नहीं आते, यकीन मानो। तो अभी मैं जा रहा हूँ घर, साथ ज़ुबैर भी है, इसमें भी ये मेरे मोहल्ले का है, मेरा दोस्त है, हम बचपन में इकट्ठे पड़े हुए हैं बाजीगर। तो अब जा रहे हैं घर, तो मैं घर जाके अब इस वीडियो को एंड करते हैं। ऐसे बहुत मौके थक गए यार, बार बार नहीं मिलते, अगर आपको भी ऐसा मौका मिले तो आपने मिस नहीं करना, बिल्कुल नहीं करना यार। अब मैं आपको मिलता हूँ घर जाकर यार। गाइस यार मैं फाइनली घर पहुँच चुका हूँ, इस टाइम बस हो गया, यकीन मानो 8 बजे घर से निकला हूँ, तो इस टाइम 11:30 हो रहे हैं और मैं घर आ गया हूँ। दरवाज़ा खोलो। सो गाइस यार मैं फाइनली घर आ चुका हूँ। आई होप सो कि आपको आज वीडियो में बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा। तो इस वीडियो को ये पे करते हैं ख़त्म। इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, कमेंट कर ले, और भाई को यार सब्सक्राइब कर ले फटाफट यार। अपने भाई के 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाओ, जल्दी करो, ठीक है। और इसको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करना।
बाकी मिलते हैं आप लोग किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सबका ख्याल रखना और खुश रहो यार, और सबको खुश रखो। लव यू ऑल।